नमस्कार दोस्तों, हम सऊदी में हमारा दूसरा दिन ड्यूटी है। हम चलावत इन डोसन 490 मॉडल मशीन है। यहाँ मन ट्रेंचर लगा के ट्रेंच मारे बस सऊदी अरब में डोसन, ये हमारे कंपनी में डोसन बा मशीन, बाकी तो सब कटर पिलर वाली। वीडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करिए लोगन। जितना इंडिया में भाई पोलन ऑपरेटर वाला लाइक कमेंट शेयर करिए भाई लोगन। वीडियो देख रहा लोगन।